प्रवेश जी आपके लिए एक शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा ना। बड़े ही प्यार से लिखा है शायरी को जी। चलिए शायरी स्टार्ट करते हैं। प्रवेश जी, मेरी हर खुशी हर बात तेरी है, कि मेरी हर खुशी हर बात तेरी है, सांसों में छुपी हयात तेरी है, हयात तेरी है। दो पल भी नहीं रह सकते तेरे बिन। प्रवेश जी, कि दो पल भी नहीं रह सकते तेरे बिन, धड़कनों की धड़कती हर आवाज तेरी है, धड़कनों की धड़कती हर आवाज तेरी है। आई लव यू प्रवेश जी, आई लव यू।